तक जो मैंने पढ़ाया समझाया है, एनी क्वेश्चन एनी क्वेरी सो फार, मैंने रिपोर्ट टेम्पलेट मैंने जो है कल डिस्कस किया था, उसकी वीडियो बना के भी मैंने जो है ग्रुप में डाल दी है। दोज हु हैवन अटेंडेड दैट सेशन कैन गेट टू व्यू दैट वीडियो एंड दे कैन गेट टू अंडरस्टैंड व्हाट इज द फॉर्मेट ऑफ द रिपोर्ट एंड हाउ टू क्रिएट दैट रिपोर्ट। आई वुड स्पेशली इंकरेज ऑल द लीडर्स, ग्रुप लीडर्स टू सी एंड अंडरस्टैंड दिस टेम्पलेट सो दैट यू वुड डिजाइन योर रिपोर्ट प्रिसाइसली अकॉर्डिंग टू व्हाट आई हैव टोल्ड यू टू डू। जो जो मैं वीडियो डाल रहा हूँ, आई एम एक्सपेक्टिंग एवरीबडी टू वॉच दोज वीडियोज सो दैट यू कैन गेट टू अंडरस्टैंड थिंग्स राइट। प्लीज मेक श्योर इट्स दैट यू वॉच दोज वीडियोज बिकॉज इट्स एब्सोल्यूटली क्रूशियल दैट यू गेट टू अंडरस्टैंड ऑल द कॉन्सेप्ट एंड यू कैन गेट टू अंडरस्टैंड वॉट इज द रिक्वायरमेंट ऑफ द रिपोर्ट। लेट्स प्रोसीड टू द स्लाइड्स। अच्छा, जो फोर ओरिएंटेशन है, एक तो ये कि प्योर प्रोडक्ट ओरिएंटेशन, व्हिच मींस कि द कंपनी इज एंगेज एंड द कंपनी इज मैन्युफैक्चरिंग प्योर प्रोडक्ट्स एंड द सोल बिजनेस ऑफ द कंपनी इज टोटली डिपेंडेंट ऑन डिलीवरिंग एंड मैन्युफैक्चरिंग एंड डिलीवरिंग द प्रोडक्ट्स व्हिच द एग्जांपल कैन बी सोप, शैम्पू, टूथपेस्ट और एनी अदर थिंग व्हिच आर फिजिकली फिजिकल प्रोडक्ट। प्रोडक्ट्स तो होते ही फिजिकल है। So these are basically a company which can be categorized as pure product orientation or product oriented companies. Then we come to companies that deliver both product and services. So these are basically the company which do manufacture or do deliver the product, plus they also deliver the services to the customers. Services can be in terms to facilitate the customers in any way, whether it's a call center services, whether it's a warranty services, whether it's a defective products, taking back services, or facilitating the customer in any way whatsoever. So these are kind of a company that not only sell products that they manufacture or they sell product in any way, but they also get to deliver the services to the customers. The example of these are car or restaurants and all that. Then we have companies that do deliver services, but they require tool or they do require tools to perform those services. The example are plumber, healthcare industry, transportation, cable internet, and all that, right? So these are basically the example. These are basically the companies which are basically service plus tool oriented companies that do get to deliver the services, but they are dependent on the tools through which they can get to deliver these services. They cannot perform these services without the tools. Okay, so this is what we called service plus tool oriented companies. Okay. Pure services oriented or service oriented companies are basically the company that can deliver the services to the customer or consumer without the need of a tool or a product. So these are kind of a company that deliver services. Now entertainment companies are basically one of the good example of this. Acting, consulting and teaching is basically pure service oriented business. They can use certain tools in order to deliver the service, but they are not dependent on that. So these are basically the four types of business orientation. दुनिया में जितने भी कारोबार चल रहे हैं वो उन चार कैटेगरीज में से किसी एक में जरूर आ रहे हैं, right? Okay. So last session में आवाज जरा थोड़ी सी कट रही थी, तो मैं जरा थोड़ा सा ये रिपीट कर रहा हूँ. Okay. ना प्रोडक्ट ओरिएंटेड कंपनीज में जो है लेबर इंटेंसिव होती है, व्हिच मींस के लेबर की जरूरत होती है, बहुत सारे लेबर्स या बहुत सारे मजदूरों से काम लिया जाता है, लो पे लेबर को किया जाता है या लो प्रॉफिट बेसिकली होता है. इफ यू कैन गेट टू डिलीवर द प्रोडक्ट, इफ यू कैन गेट टू मैन्युफैक्चर द प्रोडक्ट एंड सेल द प्रॉफिट, देन डिलीवर द प्रोडक्ट, देन द प्रॉफिट दैट यू अर्न बाय डिलीवरिंग द प्रोडक्ट इज लो. Which means you have to sell a huge amount of product in order to get substantial amount of profit. So it also depends upon the product. The product jo hai wo basically kya hai, product jo hai wo Coke hai ya Pepsi ki bottle hai ya phir ye ki Rolex watch hai,
राइट right? तो प्रोडक्ट पे डिपेंड करता है कि जो है वो कौन से प्रोडक्ट के एवज आपको कितना प्रॉफिट मिलता है। बाय सेलिंग वन वॉच ऑफ अ रोलेक्स यू मे गेट टू अर्न ह्यूज प्रॉफिट, बट बाय सेलिंग अ पेप्सी कोला बॉटल और अ कोक बॉटल मे नॉट गेट यू दैट अमाउंट ऑफ प्रॉफिट। सो इट्स लेबर इंटेंसिव, व्हिच मीन्स the company is totally dependent on the labor and the skills and the human and the people to manufacture and deliver those product, and through sales they can get to earn the profit, which is not that much. Then there is a profit plus service oriented companies, which are medium labor oriented, which means that the importance of the labor is there. मजदूरों की जरूरत होती है लेकिन बहुत ज्यादा नहीं होती, बहुत ज्यादा मजदूरों की जरूरत नहीं होती, कम मजदूरों की जरूरत होती है। मीडियम लेबर्स प्लस मीडियम पे एंड मीडियम प्रॉफिट, व्हिच मींस इफ कंपनी इज डिलीवरिंग इज सेलिंग प्रोडक्ट एंड ऑफरिंग सर्विसेज, देन इट्स मीडियम लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री, एंड दी वॉट यू पे ऑन वॉट यू गेट एज अ प्रॉफिट इज मीडियम, व्हिच मीन्स यू कैन गेट यू मे गेट मोर प्रॉफिट इफ यू ऑफर प्रोडक्ट प्लस सर्विसेज, बट इवन इवन देन यू हैव टू बेसिकली रिलाय, सिंस द मेजोरिटी ऑफ योर परसेंटेज ऑफ योर बिजनेस इज डिपेंडेंट ऑन द प्रोडक्ट, देयर फोर यू आर मोर टुवर्ड्स शिफ्टिंग योर फोकस इज मोर टुवर्ड्स प्रोडक्ट रादर देन ऑन सर्विसेज, बट यू यू कैन गेट टू अर्न सब्सटेंशियल अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट प्रॉफिट। सो द एग्जाम्पल आर न्यू कार, रेस्टोरेंट एंड रेडीमेड क्लोज एंड ऑल दैट। ओके देन वी हैव सर्विसेज प्लस टूल ओरिएंटेड कंपनी, व्हिच इज येट अगेन दैट्स अ मीडियम लेबर इंटेंसिव कंपनी, बिकॉज व्हेन यू गेट टू डिलीवर दी सर्विसेज यू आर डिपेंडेंट ऑन द लेबर, यू आर डिपेंडेंट ऑन द स्किल्स ऑफ द पीपल टू डिलीवर दो सर्विसेज, प्लस यू ऑल्सो हैव टू एक्वायर टूल, यू हैव टू ऑल्सो हैव टू बाय द टूल्स सो दैट यू कैन थ्रू दोज टूल्स यू कैन गेट टू डिलीवर दो सर्विसेज। येट अगेन इट्स मीडियम लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री, एंड यू कैन गेट पे एंड यू कैन गेट प्रॉफिट सब्सटेंशली हायर देन दी प्रोडक्ट प्लस सर्विस ओरिएंटेशन ओरिएंटेड कंपनीज। ओके द एग्जाम्पल ऑफ इट इज लॉजिस्टिक एंड ट्रांसपोर्ट, हेल्थ केयर, क्लीनिंग एंड रिपेयरिंग एंड सर्विसेज एंड ऑल दैट, बिकॉज विदाउट टूल्स यू कैन नॉट प्रोवाइड ऑल दीज सर्विसेज। देन वी हैव सर्विस ओरिएंटेशन, प्योर सर्विस ओरिएंटेशन, लेबर्स आर नॉट वेरी मच रिक्वायर्ड, राइट? जो मजदूर हैं उनकी बहुत ज्यादा जरूरत जो है वो नहीं पड़ती, बहुत कम जरूरत पड़ती है। हाई पे होता है सर्विस ओरिएंटेशन, अगर आप सर्विस की तरफ जाते हैं आपको पैसे ज्यादा मिलते हैं, आपको प्रॉफिट मार्जिन जो है वो ज्यादा होता है, और दिस इज रिगार्डिंग एज मोर वैल्यूड ओरिएंटेड कंपनीज एंड मोर वैल्यूड ओरिएंटेड इंडस्ट्री, राइट? तो इसके एग्जाम्पल टीचिंग है, कंसल्टेंसी फर्म है, लॉयर्स हैं जो कि जो है अपनी सर्विसेज डिलीवर करते हैं। लॉयर के लिए जो है उनको जो है कुछ किसी टूल की जरूरत नहीं है, उनके लिए किसी प्रोडक्ट की जरूरत नहीं है, वो अपनी अपनी सर्विसेज जो है वो क्लाइंट्स को दे सकते हैं। देन एंटरटेनमेंट या परफॉर्मिंग आर्ट की इंडस्ट्री जो है वो सर्विस ओरिएंटेड इंडस्ट्री है, उसमें जो है जो एक्टिंग है या फिर जो है जो एक्टर्स हैं उनको जो है वो किसी टूल की या किसी प्रोडक्ट की जरूरत नहीं है, वो दे कैन गेट टू परफॉर्म दी सर्विस देयर सर्विसेज एंड देयर टैलेंट विदाउट द नीड ऑफ एनी इक्विपमेंट। जैसे कि ये किसी भी एक्टर को आप खड़ा कर दें, आप कहें कि भाई कोई एक्टिंग करके दिखाओ, तो विदाउट एनी टूल और विदाउट एनी सर्विसेज ही और शी कैन परफॉर्म दी एक्टिंग सर्विसेज, ठीक है? तो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री इज बेसिकली वन ऑफ देम। एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में जो है एक जो है वो बेसिकली अम्यूजमेंट पार्क्स वगैरह भी आ जाती हैं, जो कि वो सर्विस और टूल्स प्लस ओरिएंटेड कंपनीज के जामरे में आती हैं, बिकॉज यू कैन नॉट रन एन अम्यूजमेंट पार्क विदाउट द टूल्स, राइट? जो आपके जितने भी झूले हैं, आपके जो है वो क्या कहते हैं फेरिस व्हील हैं, या फिर जो है वो जितने भी डॉजिंग कार हैं, या फिर वो है, वो सारे टूल्स हैं इन ऑर्डर टू प्रोवाइड दोज सर्विसेज और इन ऑर्डर टू प्रोवाइड दोज एक्साइटमेंट। तो व्हेन वी टॉक अबाउट सर्विसेज, इट्स इट मे नॉट बी एक्चुअली सर्विसेज बट अदर एक्सपीरियंसेस, इमोशंस एंड ऑल दैट, ठीक है? अच्छा, सिनेमा या सिनेप्लेक्स या न्यूप्लेक्स वगैरह की जो जो चीज़ें हैं वो भी एक ऐसी इंडस्ट्री है जो कि सर्विसेज प्लस टूल्स ओरिएंटेड है। विदाउट दी सिनेमा, विदाउट दी प्रॉपर इक्विपमेंट, दे मे नॉट बी एबल टू प्रोवाइड यू दी एंटरटेनमेंट एंड दी सर्विसेज, राइट?
तो इट डिपेंड्स अपॉन, ये हम सर्विस ओरिएंटेशन में जो है प्योरली अपार्ट फ्रॉम और इंडिपेंडेंट फ्रॉम द टूल्स हम बेसिकली बात कर रहे हैं, ठीक है। तो दी कंपनीज एंड द वेरियस इंडस्ट्री हैज रियलाइज दैट वी शुड मूव फ्रॉम प्रोडक्ट टू सर्विस इन द डायरेक्शन इफ यू रियली वॉन्ट टू अर्न हाई प्रॉफिट, राइट। इसकी एक एग्जाम्पल जो है मैंने लास्ट टाइम दी थी, शायद आपने नहीं सुनी हो क्योंकि जो है वो कनेक्शन थोड़ा खराब चल रहा था। तो उसमें ये था कि IBM जो है, जो कि कंप्यूटर बनाता है, मोस्ट ऑफ यू माइट हैव हर्ड द इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, IBM की कंपनी का नाम सुना होगा, जो कि लैपटॉप भी बनाता है, कंप्यूटर भी बनाता है। पुराने कंप्यूटर अगर आप देखें तो उसमें IBM कंप्यूटर जो है वो आपने देखा होगा कि लिखा हुआ है। तो IBM कंप्यूटर इज वन ऑफ द फर्स्ट कंप्यूटर्स डिजाइनिंग एंड कंप्यूटर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, जो कि जो है जो डिफेंस और जो जो यूनिवर्सिटी और रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए जो अपनी कंप्यूटिंग इक्विपमेंट एंड फैसिलिटीज जो है वो बेचते थे, सेल करते थे, कंप्यूटर सेल करते थे। और दैट गोज ऑन फॉर अर्ली 90s एंड अर्ली 2000s तक जो है वो अपनी कंप्यूटर बनाते रहे, डेस्कटॉप बनाते रहे, लैपटॉप्स बनाते रहे। बट दे सून रियलाइज दैट द प्रॉफिट लाइज इफ वी मूव टूवर्ड्स द सर्विस ओरिएंटेशन, ठीक है। तो दे से कि वी शुड मूव अवे फ्रॉम दी प्रोडक्ट एंड प्रोडक्ट प्लस सर्विसेज बिजनेस, एंड वी शुड फोकस मोर टूवर्ड्स डिलीवरिंग सर्विसेज टू द हाई एंड फर्म्स एंड टू द गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस, राइट। एंड हाउ कैन दे डिलीवर दोज सर्विसेज? तो उन्होंने अपना जो कंप्यूटर मैन्युफैक्चरिंग का जो डिवीजन था वो जो है चाइनीज फर्म को जो है वो सेल आउट कर दिया। नाउ दैट चाइनीज फर्म टुक ओवर दी फैक्ट्री जो कि IBM ने जो है वो बेची थी, और जो है वो दे डिड गेट टू डू दी एग्रीमेंट वेदर टू फ्रॉम दी दो चाइनीज कंपनी दैट दे यू शुड मैन्युफैक्चर कंप्यूटर एंड द लैपटॉप्स अकॉर्डिंग टू कीपिंग इन माइंड द क्वालिटी एंड द नेम ऑफ द IBM, बट यू कैन गेट टू यूज योर ओन नेम, ठीक है। तो वो चाइनीज कंपनी, उसका नाम था लिनोवो, जिसने जो है IBM की जो कंप्यूटर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी थी उसको जो है वो खरीदा। अब फिर उन्होंने उनसे रابطہ किया, उन्होंने कहा कि जो है हम जो है वो बड़ी बड़ी कंपनी को हम सर्विसेज दे रहे हैं, कंप्यूटिंग सर्विसेज दे रहे हैं, हम उनके इन्वायरमेंट सेटअप करके दे रहे हैं। तो मतलब सर्विस ओरिएंटेशन में अगर कोई कंपनी है, आप किसी कंपनी को से रابطہ करते हैं कि आप हमारी कंप्यूटर लैब सेटअप कर दें, तो दे कैन प्रोवाइड यू दीज सर्विसेज, बट दे रिक्वायर कंप्यूटर एज वेल। तो जो है IBM भी बेसिकली ये करता है कि वो जो है सर्विस देता है बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन को, बड़े बड़े गवर्नमेंट को जो है कंप्यूटिंग और इन्वायरमेंट क्रिएट करके देता है, लेकिन उसको जो है कंप्यूटर्स की जरूरत होती है। तो जो है वो क्या करता है, वो लिनोवो से रابطہ करता है कि हमें इतने कंप्यूटर्स चाहिए। लिनोवो अपने अपने कंप्यूटर्स जो है वो IBM को सेल करता है, और IBM जो है वो फिर उस एनवायरनमेंट में कंप्यूटर सेट करके, इक्विपमेंट सेट करके जो है उनको जो है वो दे देता है। फॉर दैट दे IBM चार्ज ह्यूज अमाउंट ऑफ मनी फ्रॉम दोज फर्म्स, और लिनोवो जो है उसको सिर्फ जो है वो, क्योंकि उसने प्रोडक्ट बेचे हैं, तो उसको सिर्फ उस लैपटॉप या उस कंप्यूटर के अगेंस्ट उसको जो है बेसिकली प्रॉफिट मिलता है। सो दिस वॉज समथिंग दैट द IBM डिड। यानी कि इसी तरह से इवेंट मैनेजमेंट कंपनी जो है वो भी बेसिकली सर्विस ओरिएंटेड कंपनी है। अगर किसी की पार्टी अरेंज करनी है, अगर किसी का जो है बर्थडे अरेंज करनी है, तो जो है वो बेसिकली करते ये हैं कि जो है वो आपको सर्विस दे देते हैं, और इवेंट अरेंज करने के हवाले से ह्यूज प्रॉफिट या ह्यूज कोटेशंस आपको देते हैं, लेकिन साथ साथ जो है वो फूल किस कहाँ से खरीद रहे हैं, किस रेट पे खरीद रहे हैं, वो जो है उसमें उनका अपना प्रॉफिट मार्जिन है, और वो उनको ये सारी चीज़ों की ज़रूरत है। उनको जो है वो क्या कहते हैं, स्टेज सेटअप की ज़रूरत है, उनको फ्लावर्स की सेटअप ज़रूरत है, उनको डेकोरेशन की सर्विसेज की ज़रूरत है। तो वो तमाम प्रोडक्ट जो है वो मुख्तलिफ वेंडर से खरीदते हैं, और फिर वो आके जो है वो उन सबको मिला के जो है वो अपनी इवेंट ओरिएंटेड कंपनी जो है वो अपनी क्लाइंट्स को जो है वो सारी सर्विसेज प्रोवाइड करती है, अलॉन्ग विद डिलीवरिंग दोज प्रोडक्ट एज वेल, ठीक है। तो इन दैट वे द इवेंट मैनेजमेंट कंपनी कैन गेट ह्यूज प्रॉफिट्स फ्रॉम ऑफरिंग देयर सर्विसेज, क्योंकि इसमें आप ये कह सकते हैं कि फटीक भी ज्यादा है और रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ज्यादा है, तो दैट्स वाई द पे इज हाई एंड द प्रॉफिट इज वेरी लुक्रेटिव, राइट। तो दैट्स वाई द कंपनी एंड द ऑर्गेनाइजेशन आर शिफ्टिंग फ्रॉम द प्रोडक्ट ओरिएंटेशन प्रोडक्ट ओरिएंटेशन टू सर्विस ओरिएंटेशन। ओके
Portfolio analysis. Portfolio analysis is the process by which the management evaluates the product and the service and the business that makes up of the company. It is something that the CEO, the directors, and the higher management into review and evaluate each and every product and the services that the company is offering, so that they would know which product is performing well and which product is performing less, so that they can get to take the decision whether to continue with certain product and service or not, right? So this is something that we analyze so that we can take decision on the basis of the progress of the product and the services. Okay, market share. Market share is very important to analyze, because on the basis of the market share, we can get to analyze how the product is performing and how much market share is it actually grabbing. So what is market share? Out of the total purchases by the customers, or the total sales in the market of a product or a service, what percentage of purchases goes to the company? It's called the market share. Yani ke aap ye samajh lein ke agar yahan pe to automobile industry ki misal jo hai wo di gayi hai, lekin main aapko jo hai ek dusri example aapko batata hu. Let's say ke soap hai, right? अब लेट्स से कि कराची की जो पॉपुलेशन है दैट इज एस्टिमेटेड टू बी 3.5 मिलियन, जो कि 3.5 करोड़ के करीब है. लोग कहते हैं ज्यादा भी है, लेकिन लेट्स अज्यूम के जो है 3.5 करोड़ की अगर आबादी है, तो कराची की मार्केट में जो है अगर लेट्स से कि 1 बिलियन सोप अगर जो है वो साल में सेल होते हैं, 1 बिलियन, ठीक है, 1 अरब अगर जो है वो साल में सारे साबुन जो है बिकते हैं कराची के अंदर, तो अगर आप एक साबुन बना रहे हैं, लेट्स से कि आप यूनिलीवर कंपनी हैं, तो आपका साबुन लक्स, उसकी 1 बिलियन जो पूरे साबुन जो है सारे जितने भी कराची में बिके हैं, तो 1 बिलियन में जो लक्स है, जो आपकी कंपनी का जो साबुन है, उस वो कितना बिका, राइट? यानी कि आउट ऑफ द टोटल सेल और द टोटल परचेज बाय द कस्टमर, के 1 बिलियन साबुन अगर लोगों ने खरीदे हैं, तो उसमें आपके साबुन कितने खरीदे गए. दैट इज समथिंग विच इज कॉल्ड द मार्केट शेयर, विच मीन्स के मार्केट में जितनी भी चीजें बिकी हैं साल में, उसमें आपके प्रोडक्ट की परसेंटेज क्या है, यानी कि आपका प्रोडक्ट कितना बिका, राइट? Which means के आप इस तरह से roughly आप कर सकते हैं. Let's say के 1 बिलियन तो खैर बहुत ज्यादा हो जाएगा. आपको समझाने के लिए example मैं देता हूँ. Let's say के अगर जो है आपका क्या कहते हैं, अगर 100 साबुन अगर मार्केट में बिके हैं, which में includes Lux, Lifebuoy, क्या कहते हैं, और भी various soaps, ठीक है, तो अगर 100 साबुन बिके हैं, तो उसमें जो है लेट्स से कि अगर लक्स जो है वो 3 बिके हैं, तो आपका मार्केट शेयर जो है वो 3% है, विच मीन्स के जितना आपका साबुन बिका है डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ सेल्स ऑफ दैट्स हैपनिंग इन द मार्केट ऑफ ऑल दी प्रोडक्ट्स, राइट, मल्टीप्लाई बाय 100, विच मीन्स कि ये 3% आता है, यानी कि आपका मार्केट शेयर 3% है. इसी तरह से अगर ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को अगर देखा जाए कि अगर लेट्स से कि जो है लेट्स से कि जो है अगर 100 गाड़ियां अगर साल में बिकती हैं, 100 गाड़ियां तो नहीं बिकती हैं, ज्यादा ही बिकती हैं, लेकिन मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूं, अगर गाड़ियां 100 गाड़ियां अगर मार्केट में बिकती हैं साल में, तो और टोयोटा अपनी 35 गाड़ियां बेचता है, और सुजुकी की 28 गाड़ियां बिकती हैं, 28 बिकती हैं, होंडा की 27 बिकती हैं, और बाकी जो है वो 11% बिकती हैं, तो ये मार्केट शेयर, विच मीन्स के 35% कार्स जो साल में बिकी, जितने भी कराची में बिकी, वो जो है उसमें 35% कार्स जो है वो टोयोटा की निकली, या टोयोटा की ने बेची, 28% कार्स जो है वो सुजुकी ने बेची, और होंडा ने 27%, और बाकी 11% जो गाड़ियां बिकी वो और दूसरी कंपनियों की थी गाड़ियां, राइट? तो दिस इज समथिंग विच इज कॉल्ड मार्केट शेयर. येट अगेन, जैसे मैंने कहा
कि मार्केट शेयर इज एक्चुअली द टोटल सेल दैट हैपेंड इन द मार्केट एंड योर कॉन्ट्रीब्यूशन टू दैट टोटल सेल, कि जितने भी मार्केट में जो चीजें बिकी हैं उसमें आपके प्रोडक्ट कितने बिके हैं वो आपका मार्केट शेयर है. ठीक है, हम बेसिकली इसको कैलकुलेट करते हैं परसेंटेज के हवाले से मार्केट शेयर. तो मार्केट शेयर जाना बहुत जरूरी है सो दैट यू वुड नो वेयर डू यू स्टैंड इन द मार्केट, कि मार्केट में आपकी पोजीशन क्या है. जितना ज्यादा आपका मार्केट शेयर होगा उतना ज्यादा आप मार्केट की में आपकी प्रोडक्ट की और आपकी कंपनी की पोजीशन बेहतर होगी, राइट. तो बेसिकली मार्केट शेयर एक कंपनी के लिए, एक सीईओ के लिए, एक मार्केटर के लिए जानना बहुत जरूरी है कि हमारा प्रोडक्ट मार्केट में कहां पे स्टैंड करता है, राइट. यानी कि अगर टोटल नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स अगर मार्केट में अगर लेट्स से के 100 बिके हैं तो उसमें से हमारे प्रोडक्ट कितने बिके, राइट. एनी क्वेश्चन एनी क्वेरी सो फार. आई होप कि आपको समझ में आया होगा कि मार्केट शेयर क्या है. ओके, ओके, लेट्स मूव ऑन. अच्छा, ये मार्केट शेयर जो है दोनों यूनिट में कैलकुलेट किए जाते हैं, यानी कि यूनिट नंबर ऑफ प्रोडक्ट दैट इज बीन सोल्ड, राइट, एंड इन टर्म्स ऑफ डॉलर. अगर हमें मैं ये कहता हूं कि जो है जैसे हम नंबर ऑफ यूनिट के हवाले से हम बेसिकली बात कर रहे थे, इफ द कंपनी इफ ऑल कंपनी सेल्स 10 मिलियन यूनिट ऑफ अ टाइप ऑफ अ प्रोडक्ट एंड द कंपनी ए सेल्स 2 मिलियन यूनिट इट्स मार्केट शेयर इज 20%. व्हिच मींस के जैसे हम गाड़ियों की बात कर रहे थे कि लेट्स से कि अगर 10 मिलियन गाड़ियां अगर बिकती हैं, यूनिट का मतलब यह है कि प्रोडक्ट कितने प्रोडक्ट बिके, नंबर ऑफ प्रोडक्ट. तो अगर लेट्स से 10 मिलियन अगर प्रोडक्ट बिके और ए कंपनी ए ने 2 मिलियन प्रोडक्ट्स जो है वो सेल किए तो उसका मार्केट शेयर जो है 20% है, राइट. नाउ मार्केट शेयर कैन बी कैलकुलेटेड इन टर्म्स ऑफ यूनिट, जैसे हमने कहा कि यूनिट के बेसिस पे भी कैलकुलेट किया जा सकता है, और इन टर्म्स ऑफ अमाउंट ऑफ मनी उसके सेंस में भी कैलकुलेट किया जा सकता है. कि लेट्स से कि आप ये कहते हैं कि साल में जो है जितने भी सोप बिकते हैं, साबुन बिकते हैं, उनकी टोटल सेल या उनकी टोटल की वर्थ जो है वो 100 मिलियन डॉलर्स है. तो उस 100 मिलियन डॉलर्स में आपके जितने यूनिट बिके उसकी सेल की अमाउंट कितनी निकली और वो उसका टोटल परसेंटेज क्या है, राइट. व्हिच मींस के 15 मिलियन के अगर आपने सेल किए हैं और टोटल जो है वो मार्केट में 100 मिलियन डॉलर्स की अगर सेल हुई है प्रोडक्ट्स की, तो आपके प्रोडक्ट जितने बिके हैं उससे आपकी सेल कितनी हुई है. तो सिमिलर इट्स सिमिलर फॉर्मूला कैन बी डन इन ऑर्डर टू कैलकुलेट इट. 15 डिवाइडेड बाय 100 मल्टीप्लाई बाय 100 दैट वुड मेक 15%. तो मार्केट शेयर इन टर्म्स ऑफ यूनिट नंबर ऑफ द प्रोडक्ट दैट हैज बीन सोल्ड और द अमाउंट ऑफ द सेल दैट हैज बीन गेन्ड according with respect to the total number of sales that has been done in the market which includes total number of products and its sale, to wo unit or in terms of amount of money dono ke hawale se calculate kiye jate hain. Okay, any question any query? Okay, let's move on. अच्छा, एक और एक चीज होती है जिसे हम कहते हैं मार्केट ग्रोथ. एन इंक्रीज इन द डिमांड ऑफ द प्रोडक्ट और सर्विस इन द मार्केट इज कॉल्ड मार्केट ग्रोथ. विच मीन्स के डिमांड जो है ओवर द पीरियड ऑफ टाइम किस तरह से इंक्रीज हो रही है. नाउ यू मे अंडरस्टैंड दैट कुछ प्रोडक्ट होते हैं जो कि जो है साल में सर्टन महीने में ऊपर उनकी सेल जाती है, ज्यादा डिमांड होती है, और कुछ महीनों में उनकी सेल जो है वो गिर जाती है, राइट. अब जैसे कि आप ये समझ लें कि लेट्स से कि जो कफ मेडिसिन है या फिर जो एंटी एलर्जी की जो मेडिसिन है
वो सर्दियों में उनकी सेल जो है वो बढ़ जाती है और गर्मियों में जो है कम हो जाती है, या फिर आप ये समझ लें कि आइसक्रीम की सेल जो है वो गर्मियों में ज्यादा होती है और सर्दियों में जो है कम हो जाती है, राइट? तो ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, अब नाउ व्हेन वी से कि मार्केट ग्रोथ कितनी है, वी टेंड टू एनालाइज नॉट ओनली इन टर्म्स ऑफ मंथ बट इन ऑल्सो इन टर्म्स ऑफ ईयर्स, राइट? कि पिछले साल कितनी सेल हुई थी, उससे पिछले साल कितनी सेल हुई थी, अब कितने साल सेल हुई है, तो वी आर एनालाइजिंग द मार्केट ग्रोथ फ्रॉम द टाइमलाइन परस्पेक्टिव, कि जो है सालों के हवाले से हम जो है वो बेसिकली कैलकुलेट करते हैं कि सेल जो है वो कितनी हुई है और क्या इसका जो ट्रेंड है या मार्केट डिमांड है ये ऊपर की तरफ जा रही है, क्या ओवर द पीरियड ऑफ टाइम एज द टाइम गोज बाय और एज द ईयर्स गोज बाय इज द डिमांड इंक्रीजिंग और इज द डिमांड डिक्रीजिंग, राइट? सो इट्स द मार्केट ग्रोथ इज एक्चुअली द इंक्रीज इन द डिमांड ऑफ अ प्रोडक्ट और अ सर्विस इन द मार्केट इज कॉल्ड द मार्केट ग्रोथ, राइट? ओके, तो ये दो चीजें हैं, मार्केट शेयर व्हिच मींस के टोटल जितने भी मार्केट में प्रोडक्ट बिके हैं उसमें आपके प्रोडक्ट कितने बिके हैं, एंड वेदर टू अंडरस्टैंड एंड टू रियलाइज वेदर आर प्रोडक्ट डिमांड इज ग्रोइंग ओवर द पीरियड ऑफ टाइम और इज इट स्टैगनेंट एक ही जगह पे है और इज इट गोइंग डाउन। सो ग्रोथ शेयर मैट्रिक्स ये जो है इसको जो है बीसीजी मैट्रिक्स भी कहा जाता है। बीसीजी मैट्रिक्स जो है इट्स अ पोर्टफोलियो प्लानिंग मेथड दैट इवेलुएट्स अ कंपनीज एसबीयू और स्ट्रेटेजिक बिजनेस यूनिट। SBU stand for Strategic Business Unit in the terms of its market growth rate and relative market share। यानी कि ये जो हमने दो चीजें पढ़ी हैं, मार्केट ग्रोथ कि क्या प्रीवियस ईयर के बनिस्बत हमारे प्रोडक्ट्स की सेल जो है वो बढ़ रही है या कम हो रही है, और हमारा टोटल जो मार्केट में जितने भी प्रोडक्ट बिकते हैं उसमें हमारा परसेंटेज क्या है या हमारा कंट्रीब्यूशन क्या है या हमारे कितने प्रोडक्ट बिकते हैं, इन दोनों के कम्बिनेशन से ये एक ग्रिड बनता है जिसे हम कहते हैं बीसीजी मैट्रिक्स। इसको हम ग्रोथ शेयर मैट्रिक्स भी कहते हैं। बीसीजी स्टैंड फॉर बॉस्टन कंसल्टेंसी ग्रुप मैट्रिक्स। ये बॉस्टन एक अमेरिका की स्टेट है, उसकी एक कंसल्टेंसी फर्म थी जिसने ये मैट्रिक्स जो है वो इजाद किया था, बनाया था, तो उसकी बेसिस पे इसका नाम बीसीजी मैट्रिक्स जो है वो रखते हैं। ये बीसीजी मैट्रिक्स जो है आपके प्रोडक्ट की परफॉर्मेंस की इवेल्युएशन के लिए जो है वो बताता है। अ पोर्टफोलियो प्लानिंग मेथड दैट इवेल्युएट्स अ कंपनीज एसबीयू इन द टर्म्स ऑफ मार्केट ग्रोथ रेट एंड रिलेटिव मार्केट शेयर, व्हिच मींस कि अगर इसमें अब नाउ देयर बेसिकली फोर क्वाड्रेंट्स जो रिलेटिव मार्केट शेयर जो है, रिलेटिव मार्केट शेयर इफ इट इज मोर देन 5% वी टेंड टू गिव इट हाई शेयर, इफ इट इज लेस देन 1% वी टेंड टू कॉल इट लो मार्केट शेयर, राइट? ग्रोथ जो है अगर लेट से कि 10% से ज्यादा है तो इसका मतलब ये कि ग्रोथ रेट हाई है, और अगर 10% से कम है तो ग्रोथ रेट जो है वो लो है। नाउ व्हाट इट मीन्स इज दैट कि ग्रोथ रेट जो है 10% से ज्यादा है, इसका मतलब ये है कि ओवर द पीरियड ऑफ टाइम आपके जो ऑर्डर्स हैं, आपकी डिमांड जो है वो बढ़ रही है, और कितनी बढ़ रही है वो अगर 10% से ज्यादा इंक्रीज हो रही है आपके प्रोडक्ट की डिमांड, तो इसका मतलब ये है कि उसका जो ग्रोथ रेट है वो हाई है। यानी कि 10% से ज्यादा इंक्रीज है तो इसका मतलब ये कि आपके प्रोडक्ट की ग्रोथ रेट हाई है, राइट? अच्छा, रिलेटिव मार्केट शेयर जो है इसमें यहाँ पे 1% लिखा हुआ है, लेकिन ये कि जो है वो बेसिकली हम 5% कंसिडर करते हैं कि अगर टोटल नंबर ऑफ प्रोडक्ट दैट इज बीन सोल्ड इन द मार्केट और आपका कंट्रीब्यूशन जो है अगर 5% से 10% से 5% से ज्यादा है तो इसका मतलब वी टेंड टू कॉल इट हाई मार्केट शेयर, राइट? तो यहाँ पे एक्चुअली 5 होता है, राइट? ओके, सो ये इधर आएगा। अच्छा, नाउ नाउ दीज फोर क्वाड्रेंट्स वुड टेल अस के वेयर आवर प्रोडक्ट्स लाइज, राइट? अच्छा,
लेट्स टॉक अबाउट द क्वेश्चन मार्क. क्वेश्चन मार्क वो प्रोडक्ट होते हैं जिनकी मार्केट ग्रोथ जो है वो 10% से ज्यादा है, लेकिन मार्केट शेयर जो है वो जो है वो 5% से लो है. विच मीन्स के जो है इनका ग्रोथ लो शेयर है, हाई ग्रोथ है. ये वो वाले प्रोडक्ट होते हैं जो कि मार्केट में जो है वो कंपनी रिसेंटली इंट्रोड्यूस करता है, या न्यू प्रोडक्ट्स होते हैं. वैसे जरूरी नहीं है कि न्यू प्रोडक्ट्स हों, लेकिन ये कि जो है वो ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जो कि अभी मार्केट में क्या कहते हैं अपना मकाम अभी उन्होंने नहीं बनाया है, यानी कि रिलेटिव मार्केट शेयर जो है आउट ऑफ द टोटल प्रोडक्ट दैट हैज बीन सोल्ड इन द मार्केट, उनका शेयर, उनकी कंट्रीब्यूशन जो है वो लेस देन 5% है. तो वो जो है लो शेयर मार्केट ग्रोथ के प्रोडक्ट हैं, लेकिन उनकी ग्रोथ जो है वो हाई है. विच मीन्स के ओवर द पीरियड ऑफ टाइम उनकी डिमांड जो है वो बढ़ रही है, लोग पसंद कर रहे हैं उन प्रोडक्ट्स को. लेकिन ये कि अभी वो मार्केट में अपनी पोजीशन नहीं बना पाए वो प्रोडक्ट, तो उस ऐसे प्रोडक्ट को हम कहते हैं क्वेश्चन मार्क, राइट. देन वी हैव स्टार प्रोडक्ट. स्टार प्रोडक्ट वो होते हैं जिनकी रिलेटिवली मार्केट शेयर हाई होता है, यानी कि 5% से ज्यादा उनका जो है वो मार्केट शेयर होता है, और उसकी ग्रोथ जो है वो 10% से ज्यादा होती है. तो ऐसे प्रोडक्ट जो है वो स्टार प्रोडक्ट कहलाते हैं, यानी कि ये वो प्रोडक्ट हैं जो कि जो है वो लोग बहुत पसंद कर रहे हैं, और जो है वो उनकी डिमांड ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जो है बढ़ती चली जा रही है, राइट. और दूसरा ये कि मार्केट में उनकी जो पोजीशन है वो मार्केट शेयर उनका जो है वो लेट्स से जैसे कि 35% टोयोटा का मार्केट शेयर है आउट ऑफ द टोटल कार्स दैट इज बीन सोल्ड. तो ऐसे प्रोडक्ट जिनका मार्केट शेयर जो है वो 10% से ज्यादा है, तो वो हाई ग्रोथ में जो है वो बेसिकली आते हैं. सो दीज आर बेसिकली कॉल्ड दी स्टार प्रोडक्ट्स, राइट. अच्छा, कैश काउ प्रोडक्ट्स ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जिनका रिलेटिव मार्केट शेयर हाई होता है, विच मीन्स के 5% से ज्यादा होते हैं उनका मार्केट शेयर, और मार्केट ग्रोथ लेकिन अलबत्ता लो होती है. विच मीन्स के जो है जो प्रोडक्ट साल में अगर आप देखा जाए तो ओवर द पीरियड ऑफ टाइम उनकी ग्रोथ जो है वो इतनी ज्यादा नहीं हो रही. वो जो है वो टाइमलाइन अगर आप देखें तो उनकी ग्रोथ जो है वो 10% से कम है, ठीक है. तो ऐसे प्रोडक्ट्स को जो है कैश काउ कहते हैं. ये वो प्रोडक्ट होते हैं जो कि मार्केट में तो अपना जो पोजीशन जो है वो बना चुके होते हैं, लेकिन उनकी ग्रोथ, उनके डिमांड जो है अब उस तेजी से नहीं आ रही होती है जिस तेजी से स्टार प्रोडक्ट्स की आ रही होती है. तो ये वो प्रोडक्ट हैं जो कि नाम से बिकते तो जरूर हैं, लेकिन अब इनकी डिमांड ओवर द पीरियड ऑफ टाइम स्लो हो गई है, यानी कि हर साल उनकी जो डिमांड जो बढ़ रही होती थी जितनी तेजी से, अब उतनी तेजी से उनकी डिमांड जो है नहीं बढ़ रही, राइट. तो ऐसे प्रोडक्ट्स को हम कैश काउ कहते हैं, राइट. तो कैश काउ प्रोडक्ट्स. और डॉग प्रोडक्ट्स वो होते हैं जिनका लो शेयर एंड लो ग्रोथ है, विच मीन्स के जो है ऐसे प्रोडक्ट जो के मार्केट में जिनका कंट्रीब्यूशन बहुत कम है, ठीक है, लेस देन 5% है, और जिनकी ग्रोथ यानी कि जिनकी डिमांड ओवर द पीरियड ऑफ टाइम वो बढ़ी नहीं रही है, बहुत कम उनके जो है ग्रोथ रेट है. तो ऐसे प्रोडक्ट जो है वो हम डॉग प्रोडक्ट कहते हैं, यानी कि ऐसे प्रोडक्ट जो कि जो है वो जो अपनी लाइफ पूरी कर चुके हैं, जिनकी डिमांड जो है वो खत्म हो रही है, और जो है जो मार्केट में भी कोई सही उनका कंट्रीब्यूशन नहीं है उन प्रोडक्ट का, तो ऐसे प्रोडक्ट को हम डॉग प्रोडक्ट्स कहते हैं, राइट. एनी क्वेश्चन, एनी क्वेरी सो फार? ओके. सो दीज फोर क्वाड्रेंट्स अगर हम ये बनाएं और हम अपनी कंपनी के सारे प्रोडक्ट्स इन चार खानों में कहीं ना कहीं जरूर आएंगे. विच मीन्स कि अगर मैं पेप्सी अगर कंपनी हूं तो मैं ये देखूंगा कि मेरे क्वेश्चन मार्क मेरे कौन कौन से प्रोडक्ट हैं, स्टार कौन कौन से प्रोडक्ट हैं, कैश काउ कौन कौन से प्रोडक्ट हैं, और डॉग कौन कौन से प्रोडक्ट हैं. यानी कि पेप्सी के प्रोडक्ट्स अगर देखा जाए तो पेप्सी के प्रोडक्ट्स जो है वो एक्वाफीना भी है, पेप्सी का प्रोडक्ट लेज भी है, पेप्सी के प्रोडक्ट जो है वो पेप्सी भी है, सेवन अप भी है, मरिंडा भी है. तो जितने सारे पेप्सी के जितने प्रोडक्ट हैं, ठीक है, पाकिस्तान पेप्सी पाकिस्तान प्राइवेट लिमिटेड बेवरेज के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं, तो उसमें हम ये कह सकते हैं कि इन प्रोडक्ट्स को इन चार खानों में प्लेस किया जा सकता है किसी एक में. कि अगर आप ये कहें कि भाई पेप्सी इट्सेल्फ, पेप्सी जो है वो
आप ये कह सकते हैं कि वो स्टार प्रोडक्ट है, यानी कि ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, ओवर द पीरियड ऑफ इयर्स, द डिमांड ऑफ द पेप्सी इज इंक्रीजिंग, बिकॉज कि जो है पेप्सी जो है कोल्ड ड्रिंक जो है लोग जो है वो पिछले सालों की बनिस्बत इस साल ज्यादा पी रहे हैं, तो यानी कि वो डिमांड उसकी ज्यादा है, ग्रोथ यानी कि ज्यादा है, और मार्केट शेयर भी जो है ज्यादा है, विच मीन्स कि जो है आउट ऑफ द ऑल द कोल्ड ड्रिंक दैट आर बेसिकली बीइंग सोल्ड इन द मार्केट, विच इंक्लूड्स पेप्सी, कोक, क्या कहते हैं, पाकोला एंड ऑल दैट, जितने भी कोल्ड ड्रिंक्स बिकती हैं उसमें पेप्सी का कंट्रीब्यूशन कितना है। तो अगर पेप्सी का कंट्रीब्यूशन जो है मोर देन 5% है, तो इसका मतलब ये है कि जो है वो स्टार प्रोडक्ट है, राइट? तो वो पेप्सी यहां पे आएगी। अच्छा, यहां पे लेज भी आ सकता है क्योंकि उसकी डिमांड भी ज्यादा है, और वो जो अगर जितने भी चिप्स मार्केट में बिकते हैं उनका कंट्रीब्यूशन या उनके चिप्स जो है वो सबसे ज्यादा बिकते हैं, तो लेज के चिप्स जो है वो भी स्टार प्रोडक्ट में आते हैं। अच्छा, एक्वाफीना, एक्वाफीना जो है वो लेट्स से कि आप ये कह सकते हैं कि एक्वाफीना प्रोडक्ट जो है वो पानी अगर देखा जाए तो जो है वो कैश काउ में बेसिकली आता है, क्योंकि एक तो रिलेटिव मार्केट शेयर उसका जो है वो हाई है, मतलब ये कि जो है आउट ऑफ द टोटल वाटर बॉटल दैट आर बी सोल्ड इन द मार्केट उनका जो मार्केट शेयर है उनका कंट्रीब्यूशन है 5% से ज्यादा है, लेकिन उसकी ग्रोथ इतनी नहीं है, उसकी डिमांड ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जो है वो इंक्रीज नहीं हो रही है, 10% से कम उसकी ग्रोथ रेट है, क्योंकि ज्यादातर जो मार्केट का जो बादशाह है दैट इज नेस्ले प्योर लाइफ, राइट? तो ये वो हैं जो कि जो है एक्वाफीना जो है वो मार्केट में बिक रहे हैं, लेकिन उनकी ग्रोथ जो है बहुत लो है, लेकिन उन्होंने अपना मकाम जो है मार्केट में बनाया, 5% से ज्यादा उनका मार्केट शेयर है, सो वो कैश काउ में आएंगे। और लेट्स से कि पेप्सी का जो है वो अगर आप जो है अगर ये मरिंडा अगर आप तस्वर कर लें, तो मरिंडा जो है वो उसकी इतनी ज्यादा डिमांड नहीं है, उसका मार्केट शेयर कोल्ड ड्रिंक में जो है मरिंडा का कंट्रीब्यूशन, जितने भी कोल्ड ड्रिंक मार्केट में बिकती है उसमें मरिंडा का कंट्रीब्यूशन सबसे ज्यादा कम है, लो है, और मरिंडा की इतनी ज्यादा डिमांड भी नहीं है, मरिंडा ज्यादातर जो है वो बेसिकली जो बच्चे हैं वो पीते हैं, टीनेज जो है वो मरिंडा जो है नहीं पीते, या कोल्ड ड्रिंक में मरिंडा की डिमांड सबसे कम है। तो ये वो प्रोडक्ट है जो कि डॉग की कैटेगरी में आता है कि इसका मार्केट शेयर भी लो है और इसकी ग्रोथ भी जो है वो लो है, तो वो डॉग प्रोडक्ट में बेसिकली आएगा, राइट? तो यानी कि आप ये समझ लें कि एक कंपनी के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं अगर उनको प्लेस किया जाए तो इन चार खानों में से किसी एक में वो जरूर आएंगे, और इन खानों में जब वो हम प्रोडक्ट को प्लेस कर देंगे हमें पता चल जाएगा कि कौन सा प्रोडक्ट जो है किस खाने में है, तो फिर उसके बाद इट वुड बी इजियर फॉर अस टू टेक डिसीजन कि भाई मरिंडा को कंटिन्यू किया जाए या मरिंडा को बनाना बंद कर दिया जाए, ठीक है? हम जो स्टार प्रोडक्ट हैं लेस के या पेप्सी के, उसके उसके हवाले से व्हाट डिसीजन डू वी हैव टू टेक कि वेदर टू इन्वेस्ट मोर, क्रिएट मोर प्रोडक्ट्स एंड मोर चिप्स और नॉट। जो जो क्वेश्चन मार्क है जो कि न्यूली इंट्रोड्यूस प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, I can't think of a product which is जो कि पेप्सी ने अभी रिसेंटली इंट्रोड्यूस किया है, लेकिन ये कि कोक के हवाले से अगर देखा जाए तो कोक के हवाले से भी ये किया जा सकता है, कोक ने जो है वो क्वेश्चन मार्क क्या कहते हैं रॉर जो है इंट्रोड्यूस किया था जो कि जो है लो मार्केट शेयर था, उसकी ग्रोथ भी जो है वो लो थी, एक्चुअली वो क्वेश्चन मार्क्स में इंट्रोड्यूस हुआ और वो डायरेक्ट डॉग में चला गया, ना वो स्टार में आया, ना वो कैश काउ में आया, ना वो डॉग में आया, वो जल्दी से जो है वो यहां से होता हुआ फिर जो है डॉग में चला गया और वो फिर मार्केट, वो इट्स अ फेल प्रोडक्ट। रिमेम्बर व्हाट वी टोल्ड यू कि जो है मार्केट में अगर कोई प्रोडक्ट फेल हो जाता है तो वो किस वजह से होता है, इस वजह से कि उसके 4 P's प्रोडक्ट प्राइस प्लेस प्रमोशन, उसके 4 C's विच इज के कस्टमर वैल्यू, कस्टमर कॉस्ट, कस्टमर कन्वीनियंस एंड कस्टमर कम्युनिकेशन आपस में मैच नहीं कर रहे, ताला चाबी मैच नहीं कर रहे। तो रॉर अगर प्रोडक्ट है जो कि जो है कोको कोला के जो कोल्ड ड्रिंक का प्रोडक्ट है तो वो मार्केट से फेल हो गया, तो ओके लेट्स गिव यू एन असाइनमेंट रिगार्डिंग द रॉर, राइट? तो आप लोग रॉर के हवाले से जो है वो एक असाइनमेंट कर सकते हैं कि जो है उनके रॉर के फेल होने की वजह क्या थी, 4 P's का 4 C's में कौन सा वाला P's कौन से वाले C's से मैच नहीं कर रहा था जिसकी वजह से वो प्रोडक्ट फेल हुआ, राइट? ओके,
तो ये आप कीजिएगा, नेक्स्ट क्लास में इंशाल्लाह जो है वो हम इसको मजीद डिस्कस करेंगे, लेकिन नेक्स्ट क्लास में आप जो है फिर इसको जरा थोड़ा सा एनालाइज करके, उसकी रीजन एंड रैशनल जो है वो एनालाइज करके फिर आप जो है वो बताइएगा। ओके ओके, नाउ एनी क्वेश्चन एनी क्वेरी रिगार्डिंग व्हाट आई हैव जस्ट टोल्ड यू? कोई सवाल, कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरी? ओके, नहीं है, लेट्स मूव ऑन। ओके सो, तो बीसीजी मैट्रिक्स में ये जो फोर क्वाड्रेंट्स हैं, लेट्स सी, जैसे हमने कहा क्वेश्चन मार्क व्हिच हैज लो शेयर एंड हाई ग्रोथ, स्टार प्रोडक्ट व्हिच हैज हाई शेयर एंड हाई ग्रोथ, कैश काउ व्हिच हैज हाई शेयर एंड लो ग्रोथ, एंड डॉग व्हिच हैज लो शेयर एंड लो ग्रोथ, राइट? नाउ व्हाट टू डू विद दीज प्रोडक्ट्स इफ वी गेट टू प्लेस प्रोडक्ट इन इन दीज फोर क्वाड्रेंट्स, व्हाट वी नीड टू डू अबाउट इट? ओके ओके, द क्वेश्चन मार्क इज दैट द प्रोडक्ट विच कम्स अंडर द क्वेश्चन मार्क क्वाड्रेंट्स, वी नीड टू बिल्ड इट, वी नीड टू इन्वेस्ट लॉट ऑफ कैश इन ऑर्डर टू होल्ड देयर शेयर एंड देयर पोजिशन, बिकॉज दिस इज समथिंग दैट इज बिन न्यूली इंट्रोड्यूस एंड रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ मनी, लॉट ऑफ एडवर्टाइजमेंट, लॉट ऑफ इन्वेस्टमेंट इन ऑर्डर टू बिल्ड इट एज अ ब्रांड और बिल्ड इट इन अ स्टेबल मार्केट प्रोडक्ट, राइट? ओके, नाउ व्हाट टू डू विद द प्रोडक्ट दैट फॉल्स अंडर द स्टार? वी नीड टू इन्वेस्ट मोर बिकॉज दीज आर बेसिकली द प्रोडक्ट विच द कंपनीज द कस्टमर लव्स, एंड दे हैव हाई मार्केट ग्रोथ एंड दे हैव रिलेटिवली हाई मार्केट शेयर, सो वी नीड टू हैवली इन्वेस्ट टू फाइनेंस देयर रैपिड ग्रोथ बिकॉज द डिमांड इज एवर इंक्रीजिंग ओवर द पीरियड ऑफ टाइम एज द ईयर्स पैसेस बाय, द डिमांड इज इंक्रीजिंग, द कस्टमर इज डिमांडिंग मोर, एंड येट दे हैव अ रिलेटिवली हायर मार्केट शेयर, हायर कंट्रीब्यूशन इन द टोटल प्रोडक्ट्स दैट आर बेसिकली सोल्ड इन द मार्केट, दे हैव अ रिलेटिवली हायर मार्केट शेयर, सो वी नीड टू पुट मोर मनी, वी नीड टू एडवर्टाइज मोर, वी नीड टू स्ट्रेटेजिकली थिंक हाउ कैन वी सस्टेन दीज प्रोडक्ट एंड हाउ कैन द डिमांड बी फुलफिल्ड एज देर इज अ ह्यूज डिमांड फॉर दीज प्रोडक्ट्स। ओके, नाउ देन वी हैव कैश काउ। नाउ कैश काउ आर बेसिकली द प्रोडक्ट विच हैव रिलेटिवली हाई मार्केट शेयर, हाई कॉन्ट्रीब्यूशन इन द मार्केट, बट देर डिमांड हैज जस्ट बिन स्लोड डाउन, राइट? विच मीन्स के जो है अब उसके जो डिमांड, उसकी जो चीजें हैं, उसके जो जो कस्टमर इज द डिमांड इज स्लो डाउन, विच मीन्स द कस्टमर आर नॉट वेरी एंक्शियस अबाउट गेटिंग दोज प्रोडक्ट, बट रिलेटिवली इट हैज अ डिमांड दैट एग्जिस्ट इन द मार्केट, सो वॉट वी नीड टू डू इज दैट वी होल्ड दिस पोजिशन ऑफ दीज प्रोडक्ट्स, राइट? नीड लेस इन्वेस्टमेंट टू होल्ड देयर मार्केट शेयर बिकॉज दे आर ऑलरेडी हैव अ ह्यूज कॉन्ट्रीब्यूशन इन द मार्केट शेयर एंड येट देयर ग्रोथ इज लो, सो वी कैन वॉट वी नीड टू डू इज वी नीड टू होल्ड दैट पोजिशन बिकॉज दे आर ऑलरेडी मार्केट लीडर्स इन टर्म्स ऑफ प्रोडक्ट, इन टर्म्स ऑफ मार्केट पोजिशन, सो वी नीड टू होल्ड द पोजिशन ऑफ दीज प्रोडक्ट्स, वी नीड टू इंजेक्ट इन्वेस्टमेंट टू एन एक्सटेंट व्हिच दे कीप देयर द पोजिशन इन द मार्केट एंड दे डोंट फॉल इनटू द डॉग कैटेगरी एंड गेट्स एलिमिनेटेड फ्रॉम द मार्केट। ओके, नाउ द प्रोडक्ट्स व्हिच फॉल्स इन द डॉग क्वाड्रेंट्स और द प्रोडक्ट्स व्हिच आर नॉट इन डिमांड एज दे हैव लो मार्केट ग्रोथ एंड लो मार्केट शेयर, दे आर नॉट कंट्रीब्यूटिंग मच इन दी द टोटल द सेल ऑफ द मार्केट एंड येट पीपल आर नॉट वेरी एंक्शियस टू गेट दीज प्रोडक्ट, राइट? सो दीज आर बेसिकली द डॉग प्रोडक्ट और वी कॉल इट फेलिंग प्रोडक्ट विच द कस्टमर नो लॉन्गर वॉन्ट्स टू गेट दीज प्रोडक्ट, सो वॉट वी नीड टू डूज दैट वी नीड टू डाइवेस्ट इट, दे मे जनरेट इनफ कैश टू मेंटेन देमसेल्फ बट डू नॉट प्रोमिस टू बी लार्ज सोर्स ऑफ कैश, सो बेसिकली दे कैन होल्ड देमसेल्फ बट इन ऑर्डर टू मेंटेन देयर पोजिशन वी हैव टू इन्वेस्ट लॉट ऑफ मनी विद रिस्पेक्ट टू दीज प्रोडक्ट, एंड सिंस दे आर ऑलरेडी फेलिंग प्रोडक्ट्स इट्स बेटर दैट वी सेल दीज प्रोडक्ट्स टू अनदर कंपनी और टू स्टॉप प्रोड्यूसिंग दीज प्रोडक्ट्स, राइट? सो
So as a CEO, as a owner of a company, I need to analyze which of my products is falling in the question mark, which of my products are falling into in the star category, which of my products are falling into these this cash cow quadrant, and which of my product is falling in the dog quadrant, and what to do with it. So BCG matrix with respect to the SBUs strategies, what we need to do with respect to these products, right? So we cannot evaluate our product unless and until we know two things: what is our market growth rate and what is our relatively market share. So when these two things are confirmed about each and every product, only then we get to place these products in these four quadrants, and then we can get to analyze them, and then we can take decision based on which product to continue, which product to invest, which product to hold, and which product to divest, or which product to stop producing these products. So BCG matrix is a very good tool in order to evaluate our product, the company's product internally, with respect to the what's how they are performing in the market. Okay, so BCG matrix is basically जैसे हमने कहा कि a planning portfolio planning method that evaluates the company's SBU special business strategic business unit or product or service in terms of market growth rate and in terms of market share and market growth की terms में जो है हम क्या हम evaluate करते हैं और उसके basis पे किस product के साथ क्या करना चाहिए वो जो है वो it's a tool which can help us to take decision with respect to how the product and the services are performing in the market. Okay, so question marks जो है usually the product life cycle, there's basically a product life cycle के product जब आप introduce करते हैं तो वो जो है वो फिर star product बनता है, फिर cash cow बन जाता है, और फिर उसका साइकिल खत्म हो जाता है, वो डॉग होके उसकी डिमांड खत्म हो जाती है और वो फिर मार्केट से एलिमिनेट हो जाता है. सो दिस इज एक्चुअली द डायरेक्शन इन विच दी नॉर्मल प्रोडक्ट यूजली गोज एंड परफॉर्म्स इन द मार्केट. इस पहले क्वेश्चन मार्क होता है वो प्रोडक्ट जो कि न्यूली न्यूली इंट्रोड्यूस होते हैं, उनके लो मार्केट शेयर होता है बट हाई ग्रोथ होती है. फिर वो स्टार बन जाते हैं जिनमें हाई शेयर मार्केट ग्रोथ होती है, हाई ग्रोथ एंड हाई मार्केट शेयर होता है. फिर उसके बाद वो कैश क्राउ बन जाते हैं जिनकी ग्रोथ जो है लो हो जाती है लेकिन स्टिल दे होल्ड अ लार्ज मार्केट शेयर. फिर उसके बाद मार्केट शेयर भी जो है वो रिड्यूस होना शुरू हो जाता है और वो लो मार्केट शेयर और लो ग्रोथ पे आके जो है वो मार्केट से एलिमिनेट हो जाते हैं. सो दिस इज एक्चुअली द साइकिल, राइट? वेन एवर द थिंग दैट यू गेट टू इंट्रोड्यूस, इट गोज फ्रॉम फर्स्ट फ्रॉम द क्वेश्चन मार्क टू स्टार टू कैश काउ टू डॉग. ओके, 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 नेक्स्ट. These are some of the example of the BCG matrix of the KFC. Now, yet again, this is an old example, right? जिसमें ये कि जो है उन्होंने ट्विस्टर जो है वो लॉन्च किया था एक जमाने में, तो वो क्वेश्चन मार्क में था, न्यूली इंट्रोड्यूस्ड ट्विस्टर, जो कि फिर बाद में जो है वो जिंगराठा के नाम से भी जाया, लेकिन वो जिंगराठा भी फेल हो गया. तो ट्विस्टर जो है उन्होंने लॉन्च किया था, जिंगर उनका जो है वो स्टार प्रोडक्ट है जिसकी हाई ग्रोथ है, हाई डिमांड है, और मार्केट में जो है उनका जिंगर जो है सबसे ज्यादा बिकता है अमंग ऑल दी फास्ट फूड दैट एग्जिस्ट इन द मार्केट. फिर उसके बाद कैश का वो है जो कि राइस एंड स्पाइस, जो कि जो है वो लोग उसको पसंद करते हैं लेकिन उसकी अब इतनी डिमांड नहीं है, लेट येट उसका मार्केट शेयर जो है वो बड़ा है. और डॉग वो प्रोडक्ट है अरेबियन राइस जो कि जो है वो जिनकी लो मार्केट ग्रोथ है एंड लो मार्केट शेयर है, यानी कि ये वो प्रोडक्ट है जो कि जिसकी लोग अभी इतना डिमांड नहीं कर रहे और जो है इनका इसका मार्केट में कंट्रीब्यूशन है आउट ऑफ ऑल दी फास्ट फूड दैट दैट पीपल ईट इन द मार्केट, तो अरेबियन राइस का कंट्रीब्यूशन बहुत ही कम है, बहुत कम लोग जो है अरेबियन राइस खाते हैं और इसकी डिमांड भी नहीं है. तो ये बेसिकली डॉग प्रोडक्ट है. ओके, वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट प्रोडक्ट मार्केट एक्सपेंशन ग्रेट, या इसको हम एनसॉफ मैट्रिक्स भी कहते हैं. द मोर पॉपुलर नेम इज द एनसॉफ मैट्रिक्स. एनसॉफ मैट्रिक्स जो है वो बेसिकली क्या होता है कि ये मार्केटेड
मार्केटिंग नीड को आइडेंटिफाई करके अपनी अपॉर्चुनिटीज और स्ट्रैटेजीज जो है उसको जो है वो आइडेंटिफाई करता है कि हमें क्या करना चाहिए. इट्स अ पोर्टफोलियो प्लानिंग टूल फॉर आइडेंटिफाइंग मार्केट ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज थ्रू मार्केट पेनिट्रेशन, मार्केट डेवलपमेंट, प्रोडक्ट डेवलपमेंट एंड डाइवर्सिफिकेशन. राइट, ये एक ऐसा टूल है. अब जैसे कि आप नो थ्रू BCG मैट्रिक्स एंड प्रोडक्ट लाइफ साइकिल कर्व कि आपके कौन से प्रोडक्ट कैसे परफॉर्म कर रहे हैं मार्केट में, बेस्ड ऑन दी मार्केट ग्रोथ, बेस्ड ऑन दी प्रोडक्ट ग्रोथ एंड दी प्रोडक्ट मार्केट शेयर. ठीक है, तो उसकी बेसिस पे जब आपको पता चल गया कि आपके कौन कौन से प्रोडक्ट जो है कैसे परफॉर्म कर रहे हैं, तो उसके अगेंस्ट यू नीड टू टेक एक्शन अगेंस्ट इन ऑर्डर टू बूस्ट दोज प्रोडक्ट. ओके, नाउ व्हाट एक्शन और व्हाट प्लानिंग दैट नीड्स टू बी डन सो दैट द प्रोडक्ट कैन बी इम्प्रूव्ड, तो उसमें फिर ये एनसॉफ मैट्रिक्स आता है. एनसॉफ मैट्रिक्स जो है ये स्ट्रैटेजी टूल है कि व्हाट काइंड ऑफ स्ट्रैटेजी इज नीडेड फॉर विच प्रोडक्ट सो दैट एंड हाउ दी स्ट्रैटेजीज कैन बी डेवलप सो दैट दी प्रोडक्ट वुड परफॉर्म वेल इन द मार्केट. राइट, तो एनसॉफ मैट्रिक्स एक पोर्टफोलियो प्लानिंग टूल है, यानी कि पोर्टफोलियो जैसे हमने कहा था कि द कलेक्शन ऑफ द प्रोडक्ट दैट मेक्स अप द कंपनी, तो उसकी ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज को आइडेंटिफाई करने का एक मैट्रिक्स है. इसमें मार्केट पेनिट्रेशन एक स्ट्रैटेजी है, जिसमें यह कि जो है वो आप अपने एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को एग्जिस्टिंग मार्केट में किस तरह से जो है मजीद आप जो है वो इम्प्रूव कर सकते हैं, उसकी स्ट्रैटेजी है. व्हिच मीन्स के इफ यू ऑलरेडी हैव अ प्रोडक्ट व्हिच यू हैव एंड यू बिन प्रोड्यूसिंग दैट प्रोडक्ट फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम, सो हाउ कैन यू रीइंफोर्स दैट प्रोडक्ट इन द सेम मार्केट टू द सेम पीपल सो दैट दे वुड बाय मोर. कि अपने एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को आप क्या करें कि वो आपकी एग्जिस्टिंग जो कस्टमर्स हैं वो मजीद ज्यादा लेना शुरू करते हैं आपके प्रोडक्ट. राइट, तो इस स्ट्रैटेजीज या इन एक्शंस को हम कहते हैं मार्केट पेनिट्रेशन एक्शन या मार्केट पेनिट्रेशन स्ट्रैटेजी. मार्केट डेवलपमेंट जो है वो बेसिकली ये होता है कि आपके एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट हैं, द प्रोडक्ट दैट यू बीन प्रोड्यूसिंग फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम, बट यू आर सीकिंग न्यू मार्केट, न्यू पीपल, सो दैट द न्यू पीपल वुड बाय योर प्रोडक्ट व्हिच इज ऑलरेडी एस्टैब्लिश्ड. यानी कि आप नए लोग देखते हैं, नई मार्केट देखते हैं कि जो है हो सकता है नई मार्केट में इट कैन बी अ न्यू लोकेशन, इट कुड बी अ न्यू पीपल, न्यू एज ऑफ पीपल. राइट, कि जो है जो कि आपकी एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को खरीद सकें. ठीक है, तो उसको हम कहते हैं मार्केट डेवलपमेंट, यानी कि यू डेवलप न्यू मार्केट फॉर योर एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट, यू गो आउट एंड यू सीक न्यू पीपल हु हैवन बॉट योर प्रोडक्ट एंड यू कन्विंस देम टू बाय योर प्रोडक्ट, यू इंट्रोड्यूस योर प्रोडक्ट टू द न्यू पीपल एंड यू कन्विंस देम टू बाय देम. ओके, देन प्रोडक्ट डेवलपमेंट, एज द नेम स्टेट्स दैट यू डेवलप न्यू प्रोडक्ट एंड यू यू कन्विंस योर एग्जिस्टिंग कस्टमर हु आर बेसिकली परचेजिंग योर प्रीवियस प्रोडक्ट्स टू कन्विंस देम टू बाय योर प्रोडक्ट दैट यू हैव डेवलप्ड नाउ. ओके, आप अपने मौजूद जो एग्जिस्टिंग कस्टमर्स हैं उनको कन्विंस करते हैं कि ये मैंने एक नया प्रोडक्ट जो है वो बनाया है, इसको ट्राई करो. ओके, सो दिस इज समथिंग विच इज कॉल्ड प्रोडक्ट डेवलपमेंट, बिकॉज यू डेवलप न्यू प्रोडक्ट्स एंड यू सेल इट टू पीपल हु आर ऑलरेडी यूजिंग योर प्रीवियस प्रोडक्ट्स. राइट, यू कन्विंस देम टू बाय योर न्यू प्रोडक्ट दैट यू हैव रिसेंटली लॉन्च्ड. एंड देन डाइवर्सिफिकेशन इज बेसिकली अ स्ट्रैटेजी इन विच यू डेवलप न्यू प्रोडक्ट एंड यू सीक आउट न्यू पीपल हु कैन बाय योर प्रोडक्ट. राइट, सो न्यू प्रोडक्ट, यू डेवलप न्यू प्रोडक्ट फॉर द न्यू मार्केट एंड न्यू पीपल. ओके, सो ये चार मार्केट मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज हैं, मार्केट पेनिट्रेशन स्ट्रैटेजी, मार्केट डेवलपमेंट स्ट्रैटेजी, प्रोडक्ट डेवलपमेंट स्ट्रैटेजी एंड डाइवर्सिफिकेशन स्ट्रैटेजी. अगर इनको हम इन टर्म्स ऑफ ग्राफ अगर हम देखें, तो अगर मार्केट जो है वो एग्जिस्टिंग है या मार्केट जो है वो न्यू है, प्रोडक्ट जो है वो एग्जिस्टिंग है या प्रोडक्ट जो है वो न्यू है, व्हिच मीन्स के अगर हम कहें कि वी आर प्रमोटिंग आवर एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट इन द एग्जिस्टिंग मार्केट, तो वो उसको हम कहेंगे मार्केट पेनिट्रेशन स्ट्रैटेजी. राइट, आप अपने जो ऑलरेडी जो प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं, जो मार्केट में एग्जिस्ट कर रहा है, जो आपने बनाया हुआ है, जो कि सालों से चल रहा है और जो सालों से प्रोडक्ट खरीद रहे हैं, उन उन लोगों को कन्विंस करते हैं कि मजीद खरीदें. ठीक है, बाय मोर,
इस पे आप जो है वो डिस्काउंट देते हैं या उसको जो है रीपैकेज करते हैं, उसका डिजाइन चेंज करते हैं कि नई पैकिंग के साथ अब नया डालडा, राइट, या फिर ये कि उस पर कुछ डिस्काउंट दे देते हैं सो दैट यू कन्विंस दी एग्जिस्टिंग मार्केट, एग्जिस्टिंग पीपल टू बाय योर एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट जो कि पहले से वो खरीदते हुए आ रहे हैं, एंड यू ट्राई टू डू समथिंग विच टू कन्विंस दी एग्जिस्टिंग पीपल टू बाय मोर. सो दिस इज समथिंग विच इज कॉल्ड मार्केट पेनिट्रेशन स्ट्रैटेजीज. उसमें वो तमाम एक्शन जो भी आप सोच सकते हैं कि हम अपने एग्जिस्टिंग लोगों को जो है और ज्यादा जो है वो इस प्रोडक्ट को बेचने के लिए हम उन लोगों को हम क्या कर सकते हैं, वो सब जो है मार्केट पेनिट्रेशन स्ट्रैटेजी या मार्केट पेनिट्रेशन एक्शन में आ जाते हैं वो सारी एक्टिविटीज. ओके, इफ द मार्केट इज न्यू विच मीन्स द पीपल आर न्यू, न्यू कस्टमर्स, न्यू लोकेशन, न्यू एज ग्रुप, न्यू जेंडर, राइट, तो वो जो है उनको आप अपना एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट जो कि वेल एस्टैब्लिश्ड है, मार्केट में चल रहा है लेकिन इन लोगों ने कभी ट्राई नहीं किया, तो उनको आप जो है वो एम्फसाइज करते हैं एंड यू डेवलप न्यू मार्केट सो दैट यू कैन सेल योर एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट विच इज ऑलरेडी डूइंग गुड इन अदर मार्केट्स. तो आप वहां पे जाके अपना प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस करते हैं और कहते हैं कि ये हमारा ऑलरेडी वेल एस्टैब्लिश्ड प्रोडक्ट है और ये कि जो है वो इसमें ये ऑलरेडी लोगों को पसंद है लेकिन ये कि जो है हम ये आपकी मार्केट में पहली दफा आए हैं, राइट, तो आप इसको ट्राई कीजिए, आप इसको ट्राई कीजिए और ये कि जो है वो मार्केट में जो है वो आप साथ हो सकता है कि इंट्रोडक्टरी डिस्काउंट्स भी आप देते हैं, आप जो है वो वेट सैम्पलिंग करवाते हैं, आप लोगों को टेस्ट करवाते हैं, सैंपल्स देते हैं. तो ये जितने भी एक्शन हैं ये मार्केट डेवलपमेंट एक्शन हैं कि आप नए लोगों को कन्विंस कर रहे हैं कि अपना जो आपका एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है वो खरीदें. तो वो तमाम एक्शन, वो तमाम स्ट्रैटेजीज, वो तमाम प्लानिंग जो कि आप करते हैं इन ऑर्डर टू डेवलप द माइंडसेट ऑफ न्यू पीपल टू बाय योर एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट इज कॉल्ड मार्केट डेवलपमेंट. देन वी हैव प्रोडक्ट डेवलपमेंट विच इज कि यू कन्विंस योर एग्जिस्टिंग मार्केट, एग्जिस्टिंग कस्टमर्स टू बाय the product that you have recently developed, right? कि जो है वो आप कहें कि भाई हम जो है हम पहले चिप्स बनाते थे लेकिन साथ हमने जो है वो चिप्स के साथ साथ एक एक जो है let's say कि एक जो है वो crackers introduce किए हमने, तो लोगों people are already are already familiar with your existing chips, the products which they are actually buying, but you have developed a new cracker and you want new people to buy the new existing people to buy your new product. So this is what we called product development. Product development में जब आप activity करते हैं तो आप जो है अपने existing customers को जो है वो आप जो है wet sampling कराते हैं, आप sample देते हैं, आप try कराते हैं, test करवाते हैं कि ये देखें हमने नया प्रोडक्ट एक लॉन्च किया है, आप हमारे प्रीवियस जो पोटैटो चिप्स हैं वो तो आप जो है खरीदते रहे हैं, आप हमारा ये न्यू क्रैकर भी ट्राई करें, अभी हमने रिसेंटली लॉन्च किया है. तो वो प्रोडक्ट डेवलपमेंट की एक्टिविटीज में आती हैं. तो वो ऑल दी एक्शन दैट यू डू इन ऑर्डर टू कन्विंस योर एग्जिस्टिंग कस्टमर्स टू बाय योर न्यूली लॉन्च प्रोडक्ट इज कॉल्ड प्रोडक्ट डेवलपमेंट. All the activities, all the actions, all the planning, all the strategies that you do in order to make way for your new product to launch in the market and for your and convince your existing customer to buy that product is called product development. Okay, then if you develop new product and you give it to people who are new, right? So this is what we call diversification. कि आपने नया प्रोडक्ट डेवलप किया है और आप अपने एक नए लोगों को या फिर नई मार्केट में जाके नए लोगों को, नए एज ग्रुप, नए न्यू लोकेशन में जाके आप अपना न्यू प्रोडक्ट जो है वो सेल करने की कोशिश करते हैं. सो दैट्स वेरी डिफिकल्ट. अब उसमें जो है दो क्लासिफिकेशन होती है डाइवर्सिफिकेशन में. वन इज कॉल्ड रिलेटेड डाइवर्सिफिकेशन एंड अदर इज कॉल्ड अनरिलेटेड डाइवर्सिफिकेशन. Any question, any query, so on. बात समझ में आ रही है आपको? Any question, any query, so far?
सो डाइवर्सिफिकेशन जो है वो जैसे हमने कहा कि दो तरह की होती है, रिलेटेड डाइवर्सिफिकेशन. रिलेटेड डाइवर्सिफिकेशन का मतलब ये होता है कि द कंपनी इज लॉन्च प्रोडक्ट व्हिच इज रिलेटेड टू द इंडस्ट्री इन व्हिच द कंपनी इज नोन फॉर. व्हिच मींस कि अगर आपकी लेट्स से के स्नैक्स इंडस्ट्री है, अगर लेस जो है वो चिप्स बनाता है और उसने जो है न्यूली जो है कुरकुरे इंट्रोड्यूस किया है, तो वो स्नैक इंडस्ट्री से रिलेटेड ही प्रोडक्ट लेके आ रहा है, ठीक है. लेकिन अगर क्या कहते हैं स्नैक इंडस्ट्री को छोड़ के अगर जो है वो लेज अगर जो है वो टी शर्ट बनाना शुरू कर दे और टी शर्ट बेचना शुरू कर दे, तो ये अनरिलेटेड डाइवर्सिफिकेशन है. विच मीन्स कि जो है वो न्यू टी शर्ट तो बना रहा है लेकिन अपनी इंडस्ट्री छोड़ के दूसरी इंडस्ट्री में वो चला गया है और जो है वो दूसरे अनरिलेटेड इंडस्ट्री को टच कर रहे हैं जो कि उससे रिलेटेड नहीं है, स्नैक इंडस्ट्री नहीं है बल्कि गारमेंट इंडस्ट्री के अंदर चला गया है और वो अनरिलेटेड प्रोडक्ट जो है वो न्यू लोगों को न्यू कस्टमर्स को बेचने की कोशिश कर रहा है. मतलब द कंपनी हैज डेवलप्ड अ प्रोडक्ट व्हिच इज नॉट रिलेटेड टू द इंडस्ट्री व्हिच द कंपनी इज नोन फॉर एंड इज ट्राइंग टू कन्विंस न्यू पीपल न्यू कस्टमर टू बाय दैट प्रोडक्ट व्हिच द कंपनी इज नॉट नोन फॉर एंड नॉट फेमिलियर विद. सो दिस इज व्हाट वी कॉल्ड अनरिलेटेड डाइवर्सिफिकेशन, ठीक है. अभी इसको हम अगर ये देखा जाए तो ये जो जैसे हमने कहा कि मार्केट पेनिट्रेशन जो है ये लो रिस्क है, व्हिच मींस कि कंपनी अगर एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट अपने एग्जिस्टिंग मार्केट एग्जिस्टिंग कस्टमर्स को बेचती है तो ये कंपनी के लिए लो रिस्क है क्योंकि उसको ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है. पीपल आर फेमिलियर विद द प्रोडक्ट, पीपल आर फेमिलियर विद द प्रोडक्ट एंड द प्रोडक्ट इटसेल्फ इज वेल एस्टैब्लिश्ड इन द मार्केट. सो कंपनीज ग्रो बाय इंक्रीजिंग द सेल ऑफ द करंट प्रोडक्ट टू द करंट मार्केट सेगमेंट विदाउट चेंजिंग द प्रोडक्ट. इसमें आप प्रोडक्ट चेंज नहीं करते, इसमें आप सिर्फ उसका या तो रैपर चेंज कर देते हैं या फिर उसके साथ जो है उसको डिस्काउंट दे देते हैं या फिर ये कि जो है क्या कहते हैं उसका जो है वो उसमें जो है वो थोड़ा सा उसमें एक्स्ट्रा प्रोडक्ट जो है डाल देते हैं और आप कहते हैं कि अब 10 ग्राम ज्यादा पाउडर, ठीक है. तो दिस इज व्हाट वी कॉल्ड मार्केट पेनिट्रेशन स्ट्रेटेजीज, यानी कि वो तमाम स्ट्रेटेजी जो कि आपके एग्जिस्टिंग कस्टमर को एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट मजीद खरीदने के लिए मजबूर कर रहा है वो सारी मार्केट पेनिट्रेशन है. मार्केट डेवलपमेंट जैसे हमने कहा कंपनी ग्रोथ बाय आइडेंटिफाइंग दी डेवलपिंग न्यू मार्केट सेगमेंट फॉर द करंट कंपनी प्रोडक्ट, ये मीडियम रिस्क है क्योंकि आप नए लोगों को जो है अपना एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट बेच रहे हैं. इसमें भी हो सकता है वो खरीदें हो सकता है ना खरीदें लेकिन इसमें जो है मीडियम रिस्क है. कंपनी को हो सकता है कि सक्सेस मिल जाए, लोग कन्विंस हो जाए आपके प्रोडक्ट को खरीदने के लिए, हो सकता है ना हो, ठीक है. सो इसमें जैसे हमने कहा न्यू डेमोग्राफिक मार्केट यानी कि न्यू पीपल व्हिच मीन्स न्यू लोकेशन न्यू एज न्यू जेंडर के लोगों को आप जो है वो देने की कोशिश कर रहे हैं. कंपनी ग्रोथ बाय ऑफरिंग मॉडिफाइड और न्यू प्रोडक्ट टू द करंट मार्केट सेगमेंट. मॉडिफाइड प्रोडक्ट का मतलब ये कि आप अपने प्रोडक्ट में कोई तब्दीली लेके आते हैं, कोई नया वेरिएंट्स लॉन्च करते हैं कि लेट्स से कि अगर जो है वो लेस का एक नया फ्लेवर अगर लॉन्च हो रहा है तो वो एक नया प्रोडक्ट है, ठीक है. वो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट नहीं है. वेरिएंट्स जो है इज ऑलवेज कंसिडर्ड अ न्यू प्रोडक्ट. इफ द कंपनी लॉन्चेस, अगर आपने देखा हो कि जो है वो कीमची के नाम से या फिर जो है लेस ने अभी कुछ चिप्स इंट्रोड्यूस करे थे कुछ ऐसे पहले और जो है वो मुख्तलिफ फ्लेवर्स इंट्रोड्यूस किए थे जो कि फिर बाद में खत्म हो गए, तो वो न्यू प्रोडक्ट्स थे क्योंकि उन्होंने नए अपने चिप्स तो वो बनाते हैं लेकिन जो है उन्होंने नए फ्लेवर बनाए तो जो है थोड़ा सा मॉडिफाइड किया अपने प्रोडक्ट को या फिर ये कि एक नया प्रोडक्ट बनाया जो कि उसकी इंडस्ट्री से रिलेटेड है और वो करंट लोगों को जो एग्जिस्टिंग कस्टमर्स हैं उन्हीं को जो है बेचने की कोशिश कर रहा है ना. दैट्स अगेन अ मीडियम रिस्क ओरिएंटेड अप्रोच, अ मीडियम रिस्क एक्शन, अ मीडियम रिस्क प्लानिंग, कि जिसमें जो है वो रिस्क है. हो सकता है कि जो है लोगों को नया फ्लेवर पसंद आए या ना पसंद आए. कुछ अरसे पहले जो है माउंटेन ड्यू ने जो है कुछ न्यू फ्लेवर्स जो है वो लॉन्च किए थे और ड्यूमोक्रेसी के नाम से पूरी कैंपेन चली थी. एक पर्पल कलर का एक एक फ्लेवर था, एक रेड कलर का था, एक जो है वो ब्लू कलर का था और फिर उसके बाद उन्होंने कहा था कि वन वुड सर्वाइव बट तो वो न्यू प्रोडक्ट्स उन्होंने डेवलप किए और अपनी एग्जिस्टिंग जो कोल्ड ड्रिंक की इंडस्ट्री की जो कस्टमर है उनको कन्विंस किया कि आप हमारे न्यू प्रोडक्ट ट्राई करें. तो
तो दैट वॉज द एग्जाम्पल ऑफ प्रोडक्ट डेवलपमेंट, जो कि उन्होंने नए प्रोडक्ट बनाए और अपने एग्जिस्टिंग कस्टमर को जो है वो देने की कोशिश की. देन कंपनी ग्रो थ्रू स्टार्टिंग अप और एक्वायरिंग बिजनेस आउटसाइड द कंपनी करंट प्रोडक्ट एंड मार्केट्स, यानी कि जैसे हमने कहा कि अपनी इंडस्ट्री से बाहर जाके अगर वो नया प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं जो कि चाहे वो जो कि इंडस्ट्री से रिलेटेड है, तो वो भी हाई रिस्क है क्योंकि नए लोगों को आप नया प्रोडक्ट जो कि टेस्टेड नहीं है वो आप ट्राई करवाने की कोशिश कर रहे हैं, विच इज हाई रिस्क. पैसा भी हो सकता है जाए, हो सकता है वो प्रोडक्ट फ्लॉप हो जाए. लेकिन सुपर रिस्की वो है जो कि आप अपनी इंडस्ट्री को छोड़ के दूसरी इंडस्ट्री का प्रोडक्ट बनाएं और उसको जो है वो नए लोगों को जो है वो कन्विंस करें कि इसको खरीदो. तो द चांसेस आर हाईली अनलाइकली के जो है द न्यू पीपल वुड बाय योर न्यू प्रोडक्ट व्हिच डजंट बिलोंग टू योर इंडस्ट्री एंड यू आर कन्विंसिंग देम टू परचेज दैट प्रोडक्ट. सो दिस इज समथिंग व्हिच इज कॉल्ड अनरिलेटेड डाइवर्सिफिकेशन. यू क्रिएटिंग अ प्रोडक्ट आउटसाइड योर industry which you do not have experience to. The product you're trying to develop, a product which you do not have expertise and the people and your company is not known for that industry, aur usme jaake aap jo hai wo product develop kar rahe hain. Iski kuch example agar dekha jaye to ye hai. ये इंटरनेशनल मार्केट की जो है वो एग्जांपल है कि मार्केट पेनिट्रेशन में जो है वो जब क्रिसमस आई तो जो है उन्होंने कोकोला वालों ने जो है वो क्रिसमस के क्या कहते हैं सेंटा क्लॉज की तस्वीर डाल दी. अब जैसे पीएसएल वगैरह के मैचेस होते हैं तो जो है प्लेयर की तस्वीर जो है कैन पे आ जाती है. प्रोडक्ट चेंज नहीं हुआ, सिर्फ उसकी रैपिंग उसकी जो है चेंज हुई, या फिर हो सकता है कि उसमें कुछ एक्स्ट्रा कर दिया गया. तो एग्जिस्टिंग पीपल को कह रहे हैं कि जो है हमने पीएसएल के लोगों की तस्वीर इस पे डाल दी है, अब आप इसको खरीदें, विच इज कॉल्ड मार्केट पेनिट्रेशन. ठीक है, मार्केट डेवलपमेंट का मतलब यह है कि ये अब नए लोगों को जो है आपने एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट आपका कोक है वो जो है नए लोगों के लिए आपने जो है वो अपने एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को जो है थोड़ा सा मॉडिफाई किया, और आप अपने जो डाइट कॉन्शियस हैं, जो हेल्थ कॉन्शियस हैं, उनके लिए जो है वो आप जो है वो अपने प्रोडक्ट को जो है वो कर रहे हैं, एम्फसाइज कर रहे हैं. प्रोडक्ट डेवलपमेंट में नया प्रोडक्ट उन्होंने डेवलप किया है, नया फ्लेवर डेवलप किया है, वनीला या डेरी, ये यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करते, ये बाहर मार्केट में एग्जिस्ट करते हैं. लेकिन दीज आर न्यू वेरिएंट्स, ये न्यू फ्लेवर्स हैं जो कि नया प्रोडक्ट है. ऑन यू कन्विंसिंग योर एग्जिस्टिंग पीपल, एग्जिस्टिंग कस्टमर टू बाय योर न्यू प्रोडक्ट, दिस इज प्रोडक्ट डेवलपमेंट. अच्छा, नेस्ले ने जो है इंटरनेशनल में वाइटामिन ड्रिंक जो है वो इंट्रोड्यूस किया था, जैसे नेस्ले ने यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया था, वहां से कोक कोला ने वो इंट्रोड्यूस किया था. येट अगेन इट्स अ वाइटामिन एनर्जी ड्रिंक विच इज रिलेटेड टू द बेवरेज इंडस्ट्री विच द कोक कोला इज एक्चुअली नोन फॉर. ठीक है, बेवरेज है ना, पीने पिलाने वाली कंपनी है कि जो है वो प्रोडक्ट्स के पीने से रिलेटेड जो है वो सारे प्रोडक्ट्स बनाती है, तो ये भी पीने वाली चीज है, बेवरेज इंडस्ट्री से रिलेटेड है. राइट, ये कार्बोनेटेड ड्रिंक नहीं है, ये वाइटामिन ड्रिंक है विच इज स्टिल रिलेटेड टू द इंडस्ट्री विच इज द बेवरेज इंडस्ट्री. तो ये उसने अगर वाइटामिन ड्रिंक लॉन्च किया है तो अपने एग्जिस्टिंग कार्बोनेटेड ड्रिंक से हटके जो है उन्होंने ड्रिंक लॉन्च किया विच इज स्टिल रिलेटेड टू दैट इंडस्ट्री, बट दैट्स न्यू प्रोडक्ट फॉर द न्यू पीपल, जो कि ऐसे लोग जो उनमें वाइटामिन की कमी है, जो कमजोरी है, वो इस ड्रिंक को पी सकते हैं. तो न्यू पीपल, न्यू प्रोडक्ट, बट स्टिल रिलेटेड इंडस्ट्री, दिस इज कॉल्ड रिलेटेड डाइवर्सिफिकेशन. लेकिन अगर वो टी शर्ट बनाना शुरू कर दे, गारमेंट इंडस्ट्री में घुस जाए और नए लोगों को कन्विंस करे कि हमारी टी शर्ट्स खरीदो, तो दैट इज अनरिलेटेड डाइवर्सिफिकेशन. राइट, सो एनी क्वेश्चन, एनी क्वेरी सो फार? ओके, सो दिस इज व्हाट वी कॉल एनसॉफ मैट्रिक्स, कि आपके जो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स हैं जो कि मार्केट में चल रहे हैं उनको देख के आप कौन से प्रोडक्ट के साथ जो है क्या करना चाहिए. दिस इज व्हाट वी कॉल्ड प्रोडक्ट मार्केट एक्सपेंशन ग्रिड, या जिसे हम एनसॉफ मैट्रिक्स भी जो है वो बेसिकली कहते हैं, एनसॉफ मैट्रिक्स. राइट,
एंड्स ऑफ मैट्रिक्स जो है वो बेसिकली वो पोर्टफोलियो एनालिसिस टूल है जो कि जो है वो आपको बताता है कि प्रोडक्ट के साथ क्या किया जाए, व्हाट इज द नेक्स्ट स्टेप दैट वी शुड डू इन ऑर्डर टू इंक्रीज आवर मार्केट शेयर, टू इंक्रीज आवर ग्रोथ एंड इन आवर सेल्स, राइट। ओके चलें, आज के लिए इतना काफी है। इफ यू गाइस हैव एनी क्वेश्चन और क्वेरी जस्ट लेट मी नो, और थैंक यू वेरी मच। दिस इज द एंड ऑफ टुडेज क्लास। थैंक यू वेरी मच, सी यू, बी सेफ।